उसकी भुजाएं। वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो फिर से नया वीडियो में स्वागत है। तो त्रिपुरा यानी अगरतला में बान होकर ऐसा हालत किया तो आप लोग हैरान हो जाओगे। तो मेरा पास थोड़ा क्लिप है, आप लोग दूंगा। और तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को नया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू। तो वीडियो देख लीजिए। हेलो फ्रेंड्स, ये है बाहुबली अंकल। तो बहुत अच्छा लग रहा है।